टच होती, मतलब उसको लगती ही लगती, क्योंकि कार 98K के साथ तुम्हें पता है कोई भी एम करने की ज़रूरत नहीं रहती, ऐसे ही गोली मारो और बंदा डाउन हो जाता है। ओ हो नहीं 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 भाई, ये बंदा बहुत अचानक से मेरे सामने आ गया, क्योंकि इसके ऊपर मेरा ध्यान, ओ भाई पीछे से भी किसने गोली चलाई। ये बंदे के ऊपर सच्ची में मेरा ध्यान नहीं, मतलब ध्यान नहीं था यार। इसको पूरा खत्म करते, क्या पता इसके पास कार 98 जेडी हो। मुझे कार 98 के दिखी, बट कार 98 के जेड, हाँ बिल्कुल। तो गाइस हमारा जो मिशन था डबल कार 98 के, मतलब डबल स्नाइपर का, वो अपन लोग यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। अपने पास आ चुके हैं डबल कार 98 के। अभी भी 31 बंदे जिंदा है, जिसमें से हमने 8 किल किए हैं। और अगर मुझे आप हटा भी देते हो ना, तब भी मेरे अलावा भी